जेके एंटरप्राइज की न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। तो गाइस, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये बेड हमारा फाइनल हो चुका है और साइट पे फिट हो चुका है। जिस किसी भाई को बेड तैयार कराना है, स्क्रीन पर हमारा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, नंबर पर कॉल कर सकते हैं। और जिस किसी भाई ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को कर लें सब्सक्राइब और वीडियो को कर दें लाइक और शेयर। आप देख सकते हैं ये बेड पूरा फाइनल हो चुका है और साइड पर हमारी वो फिट हो चुका है। ये अलीगढ़ का बेड तैयार किया था हमने और ये बेड हम फिट कर आए। आप देख सकते हैं। थैंक यू।